Hello students, welcome back to Pharma E-Class. I'm Dr. Gayatri, Assistant Professor at Smriti College of Pharmaceutical Education, Indore. In our today's video lecture, we will look at a detailed anatomy of epidermis and dermis. In our previous video lecture, we have seen about what is skin, the basic structure of skin, the different types of cells that are present in epidermis, and we have also seen about hypodermis. And in this video lecture, we will look at a detailed anatomy of the different layers of epidermis and also the anatomy of dermis. So the layers of epidermis, we have seen that in thin skin there are 4 layers, whereas in thick skin there are 5 layers. So we have seen what are the names of those layers. We will look at what those layers are in detail. The first one is stratum basale. So this is also called Malpighian layer. So stratum basale ko Malpighian layer bhi kaha jata hai. Ye hum logon ne jo diagram dekha tha usme dekha hai ki sabse niche hum log stratum basale ko dekh sakte hain. So it is the deepest layer and it is composed of single row of cuboidal or columnar keratinocytes that contain scattered to no filaments, or that is intermediate filaments. इसका मतलब ये है कि ये जो stratum basale है ये सबसे deepest layer है और उसके साथ साथ इसमें cuboidal और columnar keratinocytes हम लोग देख सकते हैं जो एक single layer में है. और ये केराटिनोसाइट्स में जो फिलामेंट्स हैं वो या तो स्कैटर्ड है, मतलब दूर दूर है, या फिर बिल्कुल है ही नहीं. सो दिस इज अबाउट स्ट्रैटम बेसियल. इट इज द डीपेस्ट लेयर कंपोज्ड ऑफ अ सिंगल लेयर ऑफ क्यूबॉइडल और कॉलमनर केराटिनोसाइट्स दैट कंटेन्स स्कैटर्ड टू नो फिलामेंट्स. सो द स्टेम सेल्स अंडरगो सेल डिविजन to produce new keratinocytes and is also known as stratum germinativum. So ये जो stem cells है, जो basic main cells है जिससे बाकी cells produce होते हैं, ये cell division undergo करके keratinocytes को, नए keratinocytes को produce करते हैं. और ये नए जो keratinocytes है इनको stratum germinativum भी कहा जाता है. So Langerhans cells and Merkel cells, which are associated with tactile disc, हमने देखा है कि ये जो Merkel cells हैं, ये tactile sensory neuron का जो tactile disc है, उसमें connect होते हैं. So ये जो Merkel cells, which are also associated with tactile disc, are scattered among the keratinocytes. मतलब ये एक line में या एक single column में या single row में हम लोग नहीं देख सकते ये Langerhans cells और Merkel cells को, ये अलग अलग places में scattered है. So that is about stratum basale, which is also called Malpighian layer. Next is stratum spinosum. Stratum spinosum is also called prickle cell layer. So stratum spinosum consists of 8 to 10 layers of many-sided keratinocytes with bundles of tonofilaments. So हम लोग stratum basale में क्या देखा है, हम लोगों ने देखा है कि ये single layer, single row of cells है या single layer of cells है जिसमें जो intermediate filaments है या तो scattered है या फिर है ही नहीं. But stratum spinosum जो है वो 8 to 10 layers है जिसमें जो keratinocytes है उसके जो टोनोफिलामेंट्स है, जो फिलामेंट्स है जिसको टोनोफिलामेंट्स कहा जाता है, वो बंडल्स में देख सकते हैं. सो इट इंक्लूड्स प्रोजेक्शंस ऑफ मेलानोसाइट्स एंड लैंगरहंस सेल्स. सो ये मेलानोसाइट्स और लैंगरहंस के सेल्स के जो प्रोजेक्शंस है उसको भी हम लोग स्ट्रैटम स्पाइनोसम में देख सकते हैं. सो स्ट्रैटम स्पाइनोसम इज ऑल्सो कॉल्ड प्रिकल सेल लेयर. सो इट कंसिस्ट ऑफ 8 to 10 लेयर्स and the keratinocytes have bundles of tonofilaments, and we can also see projections of melanocytes and Langerhans cells in this layer.
Next is stratum granulosum. So this is also called granular layer. So granular layer consists of 3 to 5 rows of flattened keratinocytes in which organelles are beginning to degenerate. So ये जो stratum granulosum है उसमें we can see that there are 3 to 5 rows of flat keratinocytes. जो और ये केराटिनोसाइट्स के जो ऑर्गेनल्स है या सेल कंटेंट्स वी नो व्हाट ऑर्गेनल्स आर, ये दे आर बिगिनिंग टू डीजेनरेट मतलब इन द प्रोसेस ऑफ डाइंग. सो द सेल्स कंटेन द प्रोटीन केराटोहाइलिन व्हिच कन्वर्ट्स टोनोफिलामेंट्स इनटू केराटिन एंड लैमेलर ग्रैन्यूल्स व्हिच रिलीज अ लिपिड रिच वाटर रिपेलेंट सेक्रेशन. सो ये जो सेल्स है जो केराटिनोसाइट से जो स्ट्रैटम ग्रैन्यूलोसम में है वो दे कंटेन अ प्रोटीन कॉल्ड केराटोहाइलिन. और ये केराटोहाइलिन दो चीज़ों को प्रोड्यूस करता है बाय कन्वर्टिंग टोनोफिलामेंट्स. सो टोनोफिलामेंट्स को ये केराटोहाइलिन जो है केराटिन और लैमिनार ग्रैन्यूल्स में कन्वर्ट करता है. और ये जो है वो एक लिपिड रिच वाटर रिपेलेंट सेक्रीशन को प्रोड्यूस करता है. इसलिए हमारे स्किन में एक नेचुरल वाटर रिपेलेंट मतलब रिपेल करना वाटर को रिमूव करने के एक नेचुरल प्रॉपर्टी हम लोग देख सकते हैं. सो दैट इज बिकॉज ऑफ द लिपिड रिच वाटर रिपेलेंट सेक्रीशन दैट इज प्रोड्यूस्ड बाय दीज सेल्स. So, stratum granulosum is also called granular layer. It consists of 3 to 5 rows of keratinocytes and the organelles of these keratinocytes are in degenerating mode and the cells contain keratohyalin which converts the tonofilaments to keratin and lamellar granules which produce a lipid. Lipid matlab fat ya oil. Lipid rich water repellent सेक्रीशन. सो जब भी कोई चीज लिपिड रिच या ऑयल रिच होता है नेचुरली वो वाटर को रिपेल करता है. सो ये सेक्रीशन जो है इसके वजह से हमारे स्किन को एक वाटर रिपेलेंट प्रॉपर्टी मिलता है. नेक्स्ट लेयर इज स्ट्रैटम लूसिडम. सो स्ट्रैटम लूसिडम वी कैन सी ओनली इन थिक स्किन. सो दिस इज ऑल्सो कॉल्ड अ क्लियर लेयर. हम लोगों ने जो एनाटॉमी का इमेज देखा था उसमें हम लोगों ने देखा है कि जो स्ट्रैटम लूसिडम है वो एक क्लियर लेयर है. सो इट्स प्रेजेंट ओनली इन स्किन ऑफ फिंगर टिप्स पाम्स एंड सोल्स दैट इज इन थिक स्किन. इट कंसिस्ट ऑफ 3 to 5 रोज ऑफ क्लियर फ्लैट डेड केराटिनोसाइट्स विद लार्ज अमाउंट ऑफ केराटिन एंड थिकेंड प्लाज्मा मेम्ब्रेन. सो हम लोगों ने प्रीवियस लेयर में क्या देखा है कि केराटिनोसाइट्स डीजनरेशन हो केराटिनोसाइट्स के जो ऑर्गेनल्स है वो डीजनरेट होते हुए हम लोग प्रीवियस लेयर में देख सकते हैं. बट इस लेयर में क्या है ऑलरेडी डेड केराटिनोसाइट्स आर प्रेजेंट इन दिस लेयर. सो ये जो डेड केराटिनोसाइट्स है इसमें लार्ज अमाउंट ऑफ केराटिन भी है और उसके साथ साथ इनका जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये बहुत ही थिक है. सो द स्ट्रैटम लूसिडम इज ऑल्सो कॉल्ड क्लियर लेयर. दिस इज ओनली प्रेजेंट इन थिक स्किन दैट इज ऑन फिंगर टिप्स पाम्स एंड सोल्स एंड इट कंसिस्ट ऑफ 3 to 5 लेयर्स ऑफ केराटिनोसाइट्स विच आर क्लियर फ्लैट एंड ऑल्सो डेड एंड विच कंटेन लार्ज अमाउंट ऑफ केराटिन एंड ऑल्सो देयर प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज थिक. सो नेक्स्ट लेयर इज स्ट्रैटम कॉर्नियम. स्ट्रैटम कॉर्नियम हम लोगों ने देखा है कि जो थिन स्किन में स्ट्रैटम कॉर्नियम है उसको थिन स्ट्रैटम कॉर्नियम कहा जाता है और जो थिक स्किन का स्ट्रैटम कॉर्नियम है उसको थिक स्ट्रैटम कॉर्नियम कहा जाता है. सो स्ट्रैटम कॉर्नियम इज ऑल्सो कॉल्ड अ हॉर्नी लेयर. इट कंसिस्ट ऑफ 25 to 30 रोज ऑफ डेड फ्लैट केराटिनोसाइट्स दैट कंटेन मोस्टली केराटिन एंड सो ये जो स्ट्रैटम कॉर्नियम है इसमें ऑलमोस्ट 25 to 30 लेयर्स ऑफ डेड केराटिनोसाइट्स रहते हैं एंड ये जो डेड केराटिनोसाइट्स है इसमें केराटिन रहता है. सो बिटवीन द सेल्स आर लिपिड्स
from lamellar granules making it water repellent barrier. So ये जो cell और cell के बीच में जो gap है उसमें हम लोग lipids देख सकते हैं. So lipids हम जैसे मैंने बताया कि lipids are nothing but fats. So ये lipids जो है उसके वजह से फिर से एक water repellent barrier जैसा बनता है. So it protects deeper layers from injury and microbial invasion. So एक water repellent barrier बनाता है और उसके साथ साथ ये layer जो deeper layers है उसको injury और microbial मतलब microbes जो है उनको invade मतलब अंदर आके affect करने से बचाता है. And constant friction causes an abnormal thickening of this stratum called a callus. अगर इस layer में जो स्ट्रैटम कॉर्नियम है उस लेयर में अगर कॉन्स्टेंटली फ्रिक्शन हो रहा है तो एक अबनॉर्मली ये लेयर जो है थिक हो जाता है और वो उस कंडीशन को बोलते हैं या जो उस पार्ट है जहाँ पे ये थिक हो जाता है उसको बोलते हैं कैलस. हम लोग कई लोगों में देख सकते हैं जैसे फुटबॉल प्लेयर्स या जो लोग रनिंग करते हैं उनके फीट के जो सोल्स है उसमें कैलस फॉर्म हो जाता है. कैलस मतलब एक थिक एक हम लोग एक थिक अल्सर जैसा जैसे एक बहुत ही हम लोग फील कर सकते हैं कि वो पार्ट ऑफ द स्किन एकदम थिक हो गया है हार्ड हो गया है. सो उसको हम लोग कैलस बोलते हैं. सो वो किस लिए होता है क्योंकि कॉन्स्टेंट फ्रिक्शन हो रहा है वहाँ पे. सो कॉन्स्टेंट फ्रिक्शन कॉजेस एन अबनॉर्मल थिकनिंग ऑफ दिस स्ट्रैटम कॉर्निया विच इज ऑल्सो कॉल्ड कैलस. सो दिस इज अबाउट द फाइव लेयर्स ऑफ एपिडर्मिस, हाउ द कैरेटिनोसाइट्स आर अरेंज्ड इन दीज लेयर्स एंड देयर बेसिक स्ट्रक्चर एंड फंक्शन.